हेलो दोस्तों, इस नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम वॉशिंग मशीन का गियर बॉक्स के बारे में जानने वाले हैं कि कब गियर बॉक्स ठीक और कब गियर बॉक्स ख़राब माना जाता है। दोस्तों, इसके बारे में जानने वाले हैं। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। दोस्तों, सबसे पहले इसमें इस तरीके का गियर बॉक्स होता है, उसमें किसी भी मॉडल का हो सकता है। जो पेज टाइट करने वाला होता है वो अलग अलग हो सकता है, और इसमें जो चौकोर सापड़ दिया गया वो दूसरे तरीके का हो सकता है, लंबा छोटा हो सकता है। दोस्तों, इसलिए यहाँ पर ये सब ध्यान देना होता है जब आप न्यू परचेज करेंगे, सापड़ को मैच कराना होता है। दोस्तों, इस तरीके से इसमें वाटर सील भी अलग अलग लगा होता है। दोस्तों, इस तरीके से सब कुछ देख कर ही इसको हमको मैच करा के लाना होता है, फिर इसके बाद वॉशिंग मशीन में फिट करना होता है। दोस्तों, इस तरीके से इसको जब चेक करते हैं तो यहाँ पर साउंड नहीं आना चाहिए। दोस्तों, यदि साउंड इसमें इस पुल्ली को घुमाने पर आता है तो दोस्तों यहाँ पर वॉशिंग मशीन बहुत ही आवाज़ करता है। दोस्तों, जो कि इसके अंदर गियर बॉक्स लगा होता है, जिसकी कट जाने की वजह से यहाँ पर साउंड की प्रॉब्लम आती है। दोस्तों, और कभी कभी तो ज़्यादा कट जाने की वजह से जब आप वॉशिंग मशीन में इस गियर बॉक्स को फिट करके चलाएँगे तो वहाँ पर स्पिन टब के सापड़ को पकड़ेंगे, स्पिन टब के, तो वहाँ पर या इसके गियर के अंदर से फिसलन होगा, जिसकी वजह से यहाँ पर गियर बॉक्स ख़राब माना जाता है। दोस्तों, इस तरीके से आप भी चेक कर सकते हैं कि गियर बॉक्स ख़राब है या ठीक है। दोस्तों, जो कि इस तरीके से घुमाने के बाद यहाँ पर साउंड दे रहा है। दोस्तों, अब इसमें हम न्यू को चेक करके दिखाते हैं यहाँ पर कितना साउंड है। दोस्तों, इस तरीके से हमने न्यू को परचेज किया है दोस्तों, जो कि एकदम सेम मैच कर रहा है। दोस्तों, यहाँ पर सब कुछ है सेम है। दोस्तों, छोटा बड़ा सब कुछ यहाँ पर इस तरीके से घुमाने पर यहाँ पर कोई साउंड आपको देखने को नहीं मिल रहा होगा। दोस्तों, इस तरीके से इसमें सब कुछ नया है, तो इसलिए यहाँ पर कोई भी साउंड नहीं दे रहा। दोस्तों, इस तरीके से आप चेक कर सकते हैं गियर बॉक्स ठीक है या ख़राब। दोस्तों, और इस तरीके से इसमें जब आप नए को परचेज करेंगे तो यहाँ पर जो इसमें पेज टाइट किया जाता है इसको मैच कराना होता है, और दूसरा इसके वाटर सील को भी मैच कराना होता है, सापट को भी मैच कराना होता है, और इसके पुल्ली को भी मैच कराना होता है। दोस्तों, इस तरीके से सब कुछ मैच करा के, और छोटा बड़ा साइज़ में भी आता है दोस्तों, उसको भी मैच कराना होता है, क्योंकि जब इतना आप करेंगे तभी जाके ये वॉशिंग मशीन में फिट होगा। दोस्तों, इस तरीके से इतना सब कुछ करने के बाद ही आपको वॉशिंग मशीन में लाके इस गियर बॉक्स को फिट करना होता है। दोस्तों, इस तरीके से सब कुछ मैच करा लेने के बाद दोस्तों, वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करें। दोस्तों, इस तरीके से आप भी गियर बॉक्स चेक करके और घर पर ही खुद इसमें लगा सकते हैं। दोस्तों, वॉशिंग मशीन में लगा सकते हैं। इतना सारा सब कुछ ध्यान देना होता है दोस्तों इसमें। तब तक के लिए बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।